तो है गाइस, वेलकम टू बैक अनदर ब्लॉग। तो गाइस आज का ब्लॉग हम अपना दुकान से शुरुआत करते हैं। आज हम दुकान पे आए हैं ब्लॉग बनाने के लिए और यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हमारे बैक में अपना दुकान का बैकग्राउंड डलाया है और हम अपना दुकान पे आए हुए हैं ब्लॉग बनाने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं यही मेरा दुकान है और मेरे बैक में दुकान का ब्लॉग देख लीजिए। बाहर का नज़ारा हम अपने दुकान के खड़े होकर ब्लॉग बना रहे हैं यहाँ पे। और देख लीजिए हमारा दुकान यही है। हम दुकान का